क्या आपके मोबाइल के स्पीकर से आवाज़ नहीं आ रहा है? तो इस प्रॉब्लम से आप बहुत ज़्यादा परेशान होंगे। तो इस वीडियो को पूरा देखिए, इसमें पूरे डिटेल में इंफॉर्मेशन बताया गया है कि इस प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे किया जा सकता है। कि हमारे मोबाइल के स्पीकर से जो आवाज़ नहीं आ रहा है, तो क्या आपके पास भी है Realme 15X मोबाइल? तो टेंशन मत लीजिए, इस वीडियो के माध्यम से आपको पूरा का पूरा इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा और बड़ी आसानी से आप अपने इस प्रॉब्लम से छुटकारा पा सकते हैं। तो वीडियो को पूरा वॉच ज़रूर कीजिएगा, फिर वीडियो को कहीं भी स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि इसमें बहुत इन्फॉर्मेशन मतलब जो सेटिंग है वो बताया गया है। तो इस वीडियो को ज़रूर आराम से बैठ के देखिए अच्छे से। बाकी चलिए सेटिंग की तरफ। तो फ्रेंड्स, हमें आना है मोबाइल के सेटिंग में। तो सेटिंग में आएंगे तो कुछ इस प्रकार का पेज हमें देखने को मिलता है। थोड़ा नीचे आएंगे हम। नीचे आने के बाद यहाँ पे आप देखिए एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। तो इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो हमें कुछ इस प्रकार का पेज हमें देखने को मिल जाएगा। तो आप सबसे टॉप पर ही देखिए, यहाँ पे आपको एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करेंगे तो उसके बाद कुछ हमें इस प्रकार का पेज देखने को मिलता है। तो गाइस, हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है हेयरिंग। तो ये हेयरिंग वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। तो इस पर हम क्लिक करेंगे तो हमें कुछ इस प्रकार का पेज हमें देखने को मिलता है। तो यहीं पे हमारा जो इम्पोर्टेंट सेटिंग है, जो हमारे स्पीकर से आवाज़ नहीं आता है, तो यहीं पे हमें वो सेटिंग सॉल्व, वो प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व होगा। तो ये वाला जो ऑप्शन है आपका वो ऑफ हो चुका है और ये लाइन जो है वो पूरा का पूरा डाउन है। इसके वजह से हमें स्पीकर से आवाज़ सुनने को नहीं मिलता है। तो इसे हमें ऑन करना है। जब इसे ऑन कर देंगे तो उसके बाद ये लाइन जो आपको देखने को मिलता है वो इस बीच में लाके हमें छोड़ना है। तो इस लाइन को हम इस प्रकार से बीच में लाके छोड़ देंगे। उसके बाद हमारे स्पीकर से जैसे पहले आवाज़ आता था उसी प्रकार से अभी भी आवाज़ आना शुरू हो जाएगा। तो ये था, बड़ा आसान सेटिंग था। बाकी आप लोग को वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताएं। और आप लोग हमारे वीडियो को किस शहर से, किस गांव से देख रहे हैं, आपका नाम क्या है, हमें कमेंट करके बताएं। और वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना। और वीडियो को लाइक करो, चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल घंटी का ऑप्शन दबाना मत भूलना।